एंटीबायोटिक उन दवाओं को कहते हैं जिनमें सल्फ़र यानी गंधक का बेस होता है यानी उस अक्सर गंधक के बेस में वो दवाएं बनाई जाती हैं और उसमें ऐसे मादे हैं बहुत लंबी तहकीक हो चुकी हैं बहुत से इंसानी जिसम से जरासीम लेकर उनकी दवाएं भी बनाई गई हैं उस सारे ग्रुप को एंटीबायोटिक कहा जाता है उनका काम यह है कि मरज़ पर हमला करते हैं और बरह रास्त जरासीम को ख़त्म करते हैं वह तमाम अजाज़ एंटीबायोटिक्स में हैं उनका ताल्लुक मरज को मारने से है उस सूरत में देखने में तो ये बहुत अच्छी बात नज़र आती है एसप्रीन और कैलपोल वगैरह से एक कदम आगे है और सही समत में है कि जो मरज़ है उसको ख़त्म करना चाहिए लेकिन इसके बहुत से नुकसान भी हैं जब एक मरज़ को इस तरह ख़त्म किया जाए कि जिसम ने उसमें कोई हिस्सा ना लिया हो तो रफ़्ता रफ्ता जिसम उस बीमारी से गाफिल होता चला जाता है और क़ुदरती नज़ाम दफा अमूमा गाफ़िल होकर सुस्त पड़ जाता है इसलिए जो एंटीबायोटिक के ज़रिए मरीज़ अच्छे किए जाते हैं उनमें मैंने ये रुझान देखा है कि वही बीमारी नस्बता ज़्यादा हमले करती है फिर और बार बार हमलों से एंटीबायोटिक दवा को भी बढ़ाना पड़ता है क्योंकि एंटीबायोटिक के मुकाबले में जरासीम एक दिफा दिखाते हैं और उनके अंदर एवोल्यूशन यानी इरत बाकी ज़िंदगी की किस्मों के नस्बत बहुत ज़्यादा तेज़ होता है जितना इब्तदाई ज़र्रा है उतना ही उसमें इरत की रफ़्तार तेज़ होती है चुनाचे सबसे ज़्यादा तेज़ रफ़्तार इरत की वायरस में है जो ज़िंदगी और गैर जिंदगी के दरमियान की एक हालत है जिसको जरासीम भी नहीं जरम भी नहीं कहते जरसुमा नहीं कहते वायरस कहते हैं वो बहुत जल्दी अपनी हालतें बदलता है और हर सूरत हाल के मुकाबले पर एक दिफाई शक्ल इख्तियार कर लेता है क्योंकि उसी से इन्हीं चीज़ों से ज़िंदगी का आगाज़ हुआ था इसलिए अगर इनमें यह ना होता तो मुखालफाना ताकतों से ज़िंदगी कभी की मिट चुकी होती इसलिए अल्लाह ताला ने ज़िंदगी के आगाज़ में ये सलाहियत ज़्यादा अता की है कि हर किस्म के मुखालफाना हमले का दिफा करें चुनाच जरासीम भी अपना दिफा दिमाग के ज़रिए तो नहीं कर सकते लेकिन खुदा तला की कुदरत कामिला ने इनके अंदर ऐसा निज़ाम रख दिया है कि गोया ये सोच रहे हैं समझ रहे हैं इनको पता है किस तरह लड़ना है और हर दफ़ा जब एंटीबायोटिक का हमला इन पर होता है तो यही जरासीम पहले से ज़्यादा ताकतवर हो जाते हैं डॉक्टर्स ने इन पर जो इस पर जो तहकीक की है वो कहते हैं कि होता यह है कि बहुत से जरासीम मर जाते हैं और बहुत से हैं जो अपनी अंदरूनी कैफियत बदल कर या म्यूटेशन के ज़रिए यानी इतफाकन उनमें से ज़्यादा ताकतवर पैदा हो चुके होते हैं वो उन दवाओं के असर से बच जाते हैं इसलिए वो समझते हैं कि ये डॉक्टरों का कसूर है ये एंटीबायोटिक के निज़ाम का कसूर नहीं वो कहते हैं डॉक्टर अगर ज़्यादा लंबा सा एंटीबायोटिक खिलाएं यहाँ तक कि किसी किस्म के जरस, जरासीम के बच रहने का कोई सवाल ही पैदा न रहे तो फिर ये इम्कान मौजूद है कि एंटीबायोटिक को बद असर न छोड़े मगर ये दावा पहली जनरेशन के डॉक्टर्स का था अब तो तस्लीम कर चुके हैं इल्ला माशा कि इंसान की कोई पेश नहीं जाती जितनी मर्जी एंटीबायोटिक्स बढ़ा लें कुछ ना कुछ जिसम की जिसम में मुखालफाना ज़िंदगी की किस्में ऐसी हैं जो रदल दिखाकर पहले से ज़्यादा मज़बूत हालत में उबरती हैं जिसका नतीजा ये निकलता है कि हर दफ़ा नई एंटीबाइटिक्स ईजाद करनी पड़ती हैं और अब एंटीबायोटिक्स की इतनी किस्में हो गई हैं कि अब तो डॉक्टर जो जदीद मुल्कों के हैं वो मजबूर हैं कि जब तक पहले टेस्ट न करवा लें उस तक इलाज शुरू ही नहीं कर सकते एक आम मरीज़ भी अस्पताल में दाखिल करें बुखार चढ़ रहा है वो उसको पानी डाल डाल के ठंडा कर देंगे बाद दफ़ा कपड़े गीले करके उस पर पहना देंगे या बच्चे के सारे कपड़े उतार के उस संडे कमरे में फेंक देते हैं कि हम जब तक इलाज शुरू नहीं करेंगे जब तक हमें ये पता नहीं लगे कि जो अंदर जहरीला मादा है वो किस एंटीबायोटिक से काबू आ सकता है और ये बात जानते हैं मगर इतना उनको वो इतनी ताकत नहीं है कि हर किस्म के उस मादे का तजिया कर सकें कतियत से कह सकें कि यही है इसके सिवा और नहीं है जो भी गालिब है जो सबसे ज़्यादा है उसको पहचान लेते हैं उसके खिलाफ एंटीबायोटिक दे ले देते ले हैं और इस तरह फिर मरज तो काबू आ जाता है ज़िंदगी ख़तरात से बच जाती है लेकिन मुख्त मु, मुस्तकिल खतरात पीछे भी छोड़ जाती है